Hey guys, welcome back to my channel Beauty Investigation Department. Today I'm gonna show you how my hair is totally tangle free with Pantene oil replacement. So let's start, because as you know, during beauty investigation every second is very important. Pantene oil replacement है दुगना स्ट्रॉन्गर बालों के लिए बहुत ज़रूरी, और ये ऑयल से भी ज़्यादा पोषण देते हैं आपके बालों की। ये आपके बाल को बिल्कुल टैंगल फ्री बना देंगे इसका प्रो विटामिन फॉर्मूला के साथ, और ये है टोटली नॉन स्टिकी एंड इजी टू अप्लाई, इजी टू स्टाइल एंड नो नीड टू रिंस, यानी कि फायदा ही फायदा। और इसका कोई साइड इफेक्ट्स भी नहीं है, ये अच्छे से आपके बालों पे लग जाएंगे, बस गीले बालों पे आपको लगाना है। आप देख सकते हैं मेरे बाल शादी के बाद हो गए हैं बहुत ज़्यादा फ्रीजी। Oh my god, it's so frizzy. But no tension, मेरे पास है Pantene oil replacement. It's power of nourishing oils in a creamy form. और इसको लगाना है बिल्कुल आसान। पहले अपने हेयर को थोड़े सेक्शन में पार्ट कर लीजिए, और उस हाफ पार्ट को भी और भी एक हाफ पार्ट कर लीजिए। इसके बाद अपने हाथों पे ऐसे ले लीजिए Pantene ऑयल रिप्लेसमेंट नरिशिंग सॉल्यूशन को, और धीरे धीरे उंगलियों की मदद से अपने टैंगल्स को छुड़ाते जाइए। बस आपको अपना टैंगल्स छुड़ाते जाना है, और ये जो फॉर्मूला है वो आराम से आपके बाल को बना लेगा टोटली फ्रिज फ्री एंड शाइनी। आपको बिल्कुल भी चिपचिपापन महसूस नहीं होता है, और इसमें है ऑयल का गुण, तो आप आराम से रूट टू टिप्स तक उसके लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं अभी से ही मेरे बाल बहुत टैंगल फ्री लग रहा है। अब बस थोड़ा सा हल्के हाथों से कॉम्ब करना है। आप वुडन कॉम्ब भी यूज कर सकते हैं या फिर नॉर्मल कॉम्ब भी यूज कर सकते हैं। ओह माय गॉड, इट्स टोटली टैंगल फ्री एंड सो मच शाइनी। मेरे बाल हो गए हैं बिल्कुल पार्टी रेडी। Subscribe and press the bell button to get connected with me, and please like, share and comment. Thanks for watching my full video. I will be sharing more amazing videos. Till then, take care. Stay connected with Beauty Investigation Department to stay beautiful. Love for you from the ID.